बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वेलकम बैक आवर चैनल। आज हम आपको नज़ला और ज़ुकाम को फौरी तौर पर दूर करने के लिए एक ऐसी चाय बनाने का नुस्खा बताएंगे जिसके इस्तेमाल से आपका नज़ला ज़ुकाम का जो मर्ज़ है वो कोसों दूर भाग जाएगा। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे चैनल की हर नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन किराम, नज़ला, ज़ुकाम और दिमाग की कमज़ोरी का इलाज करने के लिए बोहड़ की चाय का नुस्खा सदियों पहले इस्तेमाल किया जाता है। बोहड़ का दरख्त कदीमी दरख्त है। वैसे तो इसकी जड़ों से बांझपन का इलाज भी किया जाता रहा है और मर्दाना क़ुव्वत बढ़ाने के लिए बोहड़ की गोलियों को गैर मामूली मकबूलियत हासिल रही है। ताहम इसका आम इस्तेमाल इसको जुशांदा की सूरत में पीना है। तो ये जुशांदा किस मरस में पीते हैं? तो ये जुशांदा जो है ये आम तौर पर नज़ला ज़ुकाम की मर्ज़ को दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आपको नज़ला ज़ुकाम की मर्ज़ लाहिक हो जाए और आपको किसी मर्ज़ दवा से फ़र्क ना पड़ रहा हो तो आप इस तरह करें कि बोहड़ के चंद ताज़ा पत्तों को पानी में जोश देकर इसमें चीनी या गुड़ मिलाकर दिन में एक बार नोश कर लें। वैसे तो आप चाय पीते ही हैं। अगर आप खुदा न खास्ता नज़ला ज़ुकाम की मर्ज़ में मुब्तला हैं तो इस चाय को बनाएं और एक दिन में एक मरतबा नोश कर लें। और अगर आपने दूसरे टाइम भी चाय पीनी है तो दूसरे चाय इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ज़्यादा बेहतर है कि अगर दूसरे टाइम में भी आप यही चाय इस्तेमाल कर लें तो इस चाय से आपकी बीमारी इतनी दूर हो जाएगी कि आपको मिनटों में पता चल जाएगा कि मैंने कोई चीज़ खाई है जिसका असर फौरी तौर पर हुआ है। तो ये बोहड़ की चाय जो है ये फौरी असर करने वाली चाय है और नज़ला ज़ुकाम को कोसों दूर भगाने वाली एक ज़बरदस्त नुस्खा है। तो इसकी जो चाय बनती है वो बहुत ही मज़ेदार चाय बनती है। इससे नज़ला ज़ुकाम जो है वो फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, दिमाग को तहरीक मिलती है और इससे याददाश्त जो है वो भी तेज़ होती है। तो नाज़रीन किराम, इधर उधर की अद्वियात और नुस्खायात को अपनाने से बेहतर है कि आपको एक ऐसी चीज़ मिल रही है जिसका कम इस्तेमाल है और फ़ायदा जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो इसको ज़रूर आज़माएं, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारी इस वीडियो को देखने का शुक्रिया। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।